अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद है सारे ठीक ठाक हो। सो हसने खेडने हो सो अपनी जिंदगी ने खूबसूरत वक्त के हसना खेडना गुजारने हो सो अज थोड़े वास्ते दोस्तों लै गए हैं एक एक्सीवेटर मशीन। कंडीशन ही नहीं है जी चेक कर सकते जे, साफ थोड़ी सुथरी जी कंडीशन की कड्डी है मशीन हैगी। ठीक है, जैनवन हालत दी मशीन हैगी। ठीक है, रंग रोगन गड्डियां मशीनां चेक कर सकते जे तुसी। बाकी जनाब इंजन वगैरह गड्डी ना ठीक है, बिल्कुल ओके कंडीशन ही, साफ ते मुनासब प्राइस नहीं मशीन है। जे इसकी तुसी खरीदना चाहो तो रब्ता कर सकते हो। रब्ता नंबर तुहानू मैं देन लगाया, इस ते व्हाट्सअप बनी है, व्हाट्सअप पर जाकर मैसेज करना। ठीक है, तो अजे तक जे तो हमें पता वीडियो की लाइक कोई नहीं किया तो नाल चैनल की सबसक्राइब किया कदू कर सो यार सबसक्राइब दस दियो मैं फिर उस देड़े तो सही आखा है दोस्तों। ऐदा नहीं करीदा होंदा। चलो नंबर लिख लो 0349 88 86 116। व्हाट्सअप इस पर बनी है, व्हाट्सअप पर जाकर मैसेज कर अच्छी गलबात है जी मेरे नाल कर सकने हो। बाकी ख्याल रखियो अपना, मिलांगे नैक्सट वीडियो चीचने थोड़ी। अल्लाह सुने ने वाल है।